विशाल आकाश के नीचे एक धूप से सना हुआ पन्ना क्षेत्र खुलता है जो शांति और प्रचुरता का वादा करता है। ब्लैकी, ब्राउनी और व्हाइटी शांति से चरते हैं, एक अविभाज्य तिकड़ी जो मीठी घास और ठंडी छाया से बंधी है। वे एक साथ चलते हैं, प्रकृति के रिश्तेदारी का एक कोमल बैले, साधारण देहाती सद्भाव के क्षणों को साझा करते हुए। जैसे जैसे सूरज ढलता है, जंगल एक शांत वातावरण प्रदान करते हैं, एक ऐसी शरणस्थली जहां शांत छाते के नीचे उनके बंधन गहरे होते हैं। जंगल के किनारे चालाक शेर लियो देखता है। उसकी तीव्र दृष्टि 3 बैलों पर टिकी है। उनकी एकता एक निराशाजनक बाधा है। बैल एक साथ खड़े हैं, उनकी संयुक्त शक्ति एक दीवार है जिसे वह भेद नहीं सकता। लियो के भीतर निराशा बढ़ती है क्योंकि वह अभेद्य बंधन पर विचार करता है। जंगल शांत हो जाता है, शेर की विफल महत्वाकांक्षा हवा में भारी होकर लटक जाती है। लियो बना रहता है, उसका चालाक दिमाग उनके एकजुट मोर्चे में एक दरार की तलाश में है। धूप से सराबोर आसमान के नीचे लियो चुपके से ब्लैकी के पास जाता है। लियो ब्लैकी के कान में शातिर बातें फुसफुसाता है, उसके विचारों को जहरीला बनाता है। लियो की आवाज झूठी चिंता से टपकती है। ब्राउनी और व्हाइटी आपके काले रंग का मजाक उड़ाते हैं, वे आपकी पीठ पीछे बातें करते हैं। ब्लैकी खड़ा है, लियो के जहरीले शब्दों को सोख रहा है। संदेह के बीज बोए जाते हैं जो हमेशा के लिए ब्लैकी के भरोसे के परिदृश्य को बदल देते हैं। शाम के पर्दे के नीचे ब्लैक अपने साथियों से भटक जाता है। अनिश्चितता की छाया उसकी आत्मा को धुंधला कर देती है। त्रिक, जो कभी एकता का प्रतीक थे, अब अलग हो गए हैं। उनके बंधन फीकी रोशनी में ढीले पड़ रहे हैं। संदेश ब्लैक के दिल में खाता है क्योंकि वह धीरे धीरे अपने साथियों से दूर चला जाता है। शाम खेत पर उतरती है, ब्लैक पर एक लंबी छाया डालती है क्योंकि वह खुद को अलग करता है। एक अटूट बंधन अब घिसा पिटा ब्लैक को अलग थलग छोड़ देता है क्योंकि वह गोधूली बेला में अकेला चरता है। रोते हुए विलो के पेड़ों के नीचे लियो ने ब्राउनी को देखा। हवा अनकहे खतरे से भरी हुई थी। एक उग्र दहाड़ शांति को भंग कर देती है क्योंकि लियो अपना हमला शुरू करता है। ब्राउनी चौंककर जीवित रहने के लिए एक हताश उड़ान में भाग जाता है। पीछा तेज हो जाता है। रोते हुए शाखाओं के नीचे गति का धुंधलापन पलक झपकते ही ब्राउनी घने झाड़ में गायब हो जाता है, पेड़ों द्वारा निगल लिया जाता है। नदी के किनारे लियो की शिकारी नजरें व्हाइट पर टिकी हैं। शेर की छाया मंडराती है। एक काला शकुन व्हाइट पर गिर रहा है। व्हाइट को दहशत जकड़ लेती है क्योंकि वह भाग जाता है। उसकी सहज प्रवृत्ति खतरे की चीखें मारती है। उसकी हताश उड़ान व्यर्थ साबित होती है। जंगल का आलिंगन भयावह हो जाता है। घने पत्तों में गायब होकर व्हाइट का भाग्य तय हो गया। अविराम धूप के नीचे ब्लैक अकेले खड़ा है, जो कठोर परिदृश्य के खिलाफ एक कठोर आकृति है। दम घोंटने वाली गर्मी ब्लैकीए पर हावी भारी अकेलेपन को दर्शाती है। फार्म, जो कभी एक आश्रय था, अब ब्लैकी के संभावित पतन के मंच के रूप में खतरा है। अकेलापन का भार ब्लैक पर भारी पड़ता है। हर कदम खाली खेत में निराशा के साथ गूंजता है। ब्लैकी रुक जाता है। खेत की शांति आसन्न तबाही की भारी भावना को बढ़ा देती है। जैसे ही शाम खेत पर उतरती है, लियो पेड़ की कतार से निकलता है। उसकी आंखें जीत से जल रही हैं। हवा में अनकहे विश्वासघात की गड़गड़ाहट है क्योंकि उनके बीच का अटूट बंधन टूट जाता है। ब्लैकी अब असुरक्षित डूबते प्रकाश में अकेला खड़ा है। अंधेरे से अनजान जो आ रहा है। मरते सूरज के खिलाफ लियो का सिलहूट गहरा हो जाता है। उसकी जीत शांत खेतों में गूंजती है। फार्म, जो कभी एक आश्रय था, अब एक अपरिवर्तनीय अलगाव के कार्य के लिए एक मंच बन जाता है। इकट्ठे होते अंधेरे में ब्लैक को बेसहारा छोड़ दिया जाता है क्योंकि लियो की महत्वाकांक्षा उनके भाग्य को सील कर देती है। जैसे ही शाम खेत पर उतरती है, शेरा आगे बढ़ती है। उसका दृढ़ संकल्प अडिग है। ब्लैकी अचानक अपनी गलती की गंभीरता को महसूस करते हुए अपरिहार्य टकराव के लिए तैयार हो जाता है। ढलते सूरज ने खेत में लंबी छाया डाली जिससे उनके बीच तनाव बढ़ गया। ब्लैकी खुद को संभालता है। उसके कार्यों का भार उस पर हावी होता है। शेरा उनके बीच की दूरी कम करते हुए प्रत्याशा से हवा में फुसफुसाते हैं। शेरा धुंधली रोशनी में
ब्लैक का सामना करते हुए ब्लैक का भाग्य अधर में लटका हुआ है।